أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے کرامت علی صاحب کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا حبیب جنیدی صاحب کا بھی اور شکریہ اور یہ بات اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی لیبر یونین اور آپ کی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے گزار دی وہ اور بات ہے کہ کامیاب ہوئے یا نہ ہوئے میں صرف احمد شاہ صاحب کے جو منسٹر بھی ہیں اور شارق صاحب اور رفعت صاحبہ کے گوشے گزار فرحت صاحبہ کے گوشے گزار یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر 240 لوگوں پر ریسرچ اور سروے لوگوں کے بجائے 240 صاحب اختیار منسٹروں اور سیاستدانوں کا کرا لیا ہوتا تو آپ کو سارا پتا چل جاتا کہ کس کے پاس کتنا مال ہے. سروے کرائے ابھی تو ان غریبوں کا جن کے پاس سروے کرانے کے لیے اور دکھانے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں, نہ چھت اپنی نہ گلی محلہ اپنا. تو سروے آپ آئندہ کرائیں اور اس پہ خرچہ کریں تو ان حکمرانوں کا کریں جن کی جائیدادیں صرف پاکستان میں ہی نہیں دنیا میں پھیلی ہوئی. کیا خیال ہے؟ صحیح کہا گیا. باقی 76 سالوں سے پاکستان بن چکا ہے, معذرت کے ساتھ ابھی تک ریسرچ ہو رہی ہے. بلکہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ جو لوگ چاند پر جا رہے ہیں انہیں روک دیا جائے اور انہیں کہا جائے کہ پاکستان آ جائیے, کیونکہ جو 3 چیزیں وہاں نہیں ہیں, بجلی پانی اور گیس, وہ ہمارے پاس بھی نہیں ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو بتائیں. یہ اور بات ہے کہ احمد شاہ صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ بھائی اپنی گورنری سے کیوں کھیل رہے ہو, یہ کام اپوزیشن لیڈروں کا ہوتا ہے, آپ گورنر بن کے ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں. لیکن یہ 3-4 پیجز کی تقریر ہے جو مجھے گورنر ہاؤس سے لکھ کر دی گئی ہے, اگر کہیں تو یہ پڑھ دیتا ہوں. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ الحمدللہ ہم ترقی کے سفر طے کر چکے ہیں. 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھر دے چکے ہیں اور ہم مقابلہ کرنے جا رہے ہیں دنیا کا. اور مطلب جتنی تعریفیں 2 پیجز میں میری ہیں اور 2 میں آپ لوگوں کی ہیں, تو اگر آپ کہیں تو یہ پڑھ دیتا ہوں, ورنہ کچھ دل کی باتیں کر لیتے ہیں. دل کی باتیں کرنے جاؤں گا تو کسی شاعر نے خوب کہا کہ ایک عمر سے فریب سفر کھا رہا ہوں میں, ایک عمر سے فریب سفر کھا رہا ہوں میں, معلوم بھی نہیں کہ کدھر جا رہا ہوں. تو حقیقت تو یہ ہے کہ مسیحا ڈھونڈ رہے ہیں, مل کوئی نہیں رہا. اور یہ کہوں کہ پاکستانی ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ بھی نہیں مل رہا ہے. سندھی مل رہا ہے, مہاجر مل رہا ہے, پٹھان مل رہا ہے, کے بی کے کا مل رہا ہے, پاکستانی کہاں ہے؟ ابھی میں کل ایک حیدری مارکیٹ گیا تھا تو مجھے کچھ لوگوں نے کہا کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ یہیں پھر رہے سارے. میں نے کہا 5 سال میں ایک ہی بار ہاتھ آتے ہیں, گردن سے پکڑ لو. لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ اس ملک میں الیکشن 5 سال کے بجائے ہر سال ہونے چاہیے. کیا خیال ہے؟ تاکہ 3 مہینے موقع احمد شاہ صاحب کو بھی ملے اور باقی آپ لوگوں کو ملے ان کی گردن پکڑنے کا, کیونکہ 5 سال تو بڑا عرصہ ہے. ایک بار جیت کے پھر واپس آتے ہی نہیں ہیں, ایسا ہی ہے یا نہیں؟ اچھا, اس میں یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ آپ لوگوں کو گیس پانی اور بجلی
बड़े तवातुर से मिल रहा है और इसके लिए हमने मिनिस्ट्रियां बनाई हुई हैं जिनमें करोड़ों रुपए लेबर मिनिस्ट्री समेत खर्च किए जाते हैं। इस सूबे में सिर्फ एनएफसी अवार्ड से जो पैसे आते हैं वो 2275 अरब है जो कि हर साल आते हैं। पिछले कई हफ्तों से मैं सिर्फ एक काम के पीछे लगा हूं जिसका यहां जिक्र किया गया कि स्टेट लाइफ ने, सेहत सहूलत कार्ड वालों ने, और मैंने पिछले 6 महीनों से उनसे तवातुर से मीटिंग्स की और पिछले 2 हफ्तों से ये समरी चीफ मिनिस्टर साहब के पास पड़ी है और उसमें सिर्फ एक साइन कर देने के बाद, सिर्फ एक साइन, पूरे सिंध के लोगों को 10 लाख रुपए तक का फ्री इंश्योरेंस हेल्थ मिलेगा और जिससे आप 1500 हॉस्पिटल में पूरे पाकिस्तान के इलाज करा सकते हैं। मतलब सिंध का रहने वाला अगर लाहौर में है तो वो भी अगर बीमार हो जाए तो रात उस इंश्योरेंस कार्ड की सहूलत हासिल कर सकता है और इसका पूरे साल का खर्चा सिर्फ 10 अरब है और मेरा सिंध सूबा कई सालों से कुछ हॉस्पिटल्स को हर साल 95 अरब रुपया देता है। अब क्योंकि ये 85 अरब बच जाएगा इसलिए फैसला करना मुश्किल हो रहा है तो मैंने कई बार चीफ मिनिस्टर साहब को रिक्वेस्ट की, खुद टेलीफोन किया। अहमद शाह साहब बड़े वोकल मिनिस्टर हैं, चाहते हैं कि लोगों की भलाई हो तो मैं ये काम आज मौके से फायदा उठा के इनके जुम्मे लगा देता हूँ कि सिर्फ फकत एक साइन करना है, एक साइन जिससे पूरे सूबे के लोगों को 10 लाख रुपए तक की फ्री हेल्थ इंश्योरेंस मिल सकती है। अब देखना है कि वो ये काम करके जाते हैं और ये आपकी आखिरत खराब करके जाते हैं, क्योंकि मेरा ये मानना है कि आखिरी उम्र में या तो आदमी सुधर जाता है या बिगड़ जाता है। अच्छा जी, अब बात ये है कि बहुत सारे मसाइल हैं जिनका जिक्र मुझसे पहले सभी ने किया है, लेकिन इस पर मेरा एक सवाल है। ये बातें तो हम बचपन से सुन रहे हैं और मैं अगर ये कहूं कि आपको इस सूबे में, इस शहर में हुक्मरानों ने बिजली, पानी, गैस दिया या नहीं दिया, आपसे पूछो, अच्छे रोजगार के मौके दिए या नहीं दिए, आपके लिए सेहत, तालीम और आपके बच्चों का जो फ्यूचर है वो उसकी जमानत ली या नहीं ली। लेकिन मेरा ये मानना है कि एक चीज तवातुर से सभी ने आपको दी है और उसका आप ना नहीं कर सकते और वो है धोखा। मिला है या नहीं? अच्छा, आप तकरीरें आप सभी की सुनते हैं, जज्बाती भी होती है। मैं भी बहुत सारी बातें जज्बात कर सकता हूँ कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम गवर्नर हाउस के दरवाजे खोल देंगे, हम वहाँ यूनिवर्सिटी बना देंगे और 1 करोड़ नौकरियां दे देंगे और रोटी, कपड़ा, मकान। और एक हमारे सिंध के सियासतदान है, वो कहते हैं मैं किस्मत बदल दूंगा, एक मौका और दूंगा तीसरी बार। तो मैं उनको ये कह रहा हूँ कि भाई शहर के ढक्कन तो बदल दो, किस्मत बार में बदल, जिसमें बच्चे गिर के मर जाए है या नहीं? भाई सभी लोग मिनिस्ट्रियां लेके बैठे हैं, उनके सेक्रेटरी साहब भी यहाँ बैठे हैं, शारिक साहब अच्छे शौहरत के हामिल अफसर है, लेकिन ये बेचारे क्या करें, जैसे अभी सर झुकाए बैठे ऐसे ही बैठे रहते। मैं सही बता रहा, ये चाहते भी हो तो कुछ नहीं कर सकते क्योंकि सिस्टम, माफिया, इस सूबे को खाने वाले जो लैंड क्रूजरों में और पीछे अब सबने अपनी वीगो में गाड़ियां बढ़ा ली है क्योंकि माल ज्यादा खा लिया है तो गनमैन भी बढ़ा लिए, ऐसे ही है।
लेकिन यहाँ आके भाषण देना बड़ा अच्छा लगता है। आगे दरबारी नहीं, किस तरह दरबार लगता था, बस बादशाहों का कि बैठ गए और आपसे अच्छी अच्छी जज्बाती बातें कर रहे। लेकिन ऐसे चले गए। आज ये पाकिस्तान दुनिया में $1-2 बिलियन IMF के सामने भिखारियों की तरह मांग रहा है। आज जो कर्जा लिया किसी और ने था, उसके पैसे आप दे रहे हैं। $300 $300 पेट्रोल, गैस, बिजली, पानी से महरूमियत। आपके बच्चों का मुस्तकबिल, आज आप बच्चा बाहर पढ़ने भेजेंगे तो $300 से डॉलर चेंज कराएंगे नहीं कराएंगे, तो ये आपका कसूर है। तो पे आप कर रहे हैं क्योंकि आप तीन चीजों में बढ़ चुके हैं। आपको शऊर पैदा करना है, पहली चीज फिरकों में बढ़ गए। कोई कह रहा है मैं सुन्नी हूं, कोई बरेलवी है, कोई अहले तशी है, एक दूसरे पे फिरकों की बुनियाद पर रस्म और रिवाज तोड़े हुए हैं। दूसरा कौमियत में बढ़ गए, कोई महाजिर, कोई पठान, कोई सिंधी। और तीसरा सियासत में बढ़ गए, मैं पीपल्स पार्टी का हूं, मैं MQM का हूं, मैं PDI का हूं। और इन तीनों चीजों का फायदा किसी और को पहुंचा, सिर्फ सिर्फ नुकसान आपको पहुंचा। मानते हैं या नहीं मानते? आप लोगों को तो इस्तेमाल किया जाता है। ये लेबर मिनिस्ट्री, इसमें लेबर का क्या काम है नीचे? सिर्फ जलसों में लेबर जमा करना, आप सबको बसों में डलवाना और कभी PDI के जलसे में पहुंचा दिया, कभी मौलाना के पहुंचा दिया। अब तो मुझे कुछ लोग ऐसे मिले, वो बता रहे थे कि वो वहां पहुंच के पूछ रहे थे, बाबा ये तो बता दो किसके जलसे में आए। ऐसा ना हो कि जलसा बिलावल का हो और नारे मरियम नवाज के लग रहे हो। तो लोग तो अभी पूछ रहे, कहते हमें लाइक, क्योंकि लोग मजबूर है। आपने 240 लोगों का सर्वे किया, सर्वे करने से पहले आप मेरे पास आ जाते तो मैं आपको बता देता उस माँ की कहानी जो अपनी गली में खिलौने वाले के आने से पहले अपने बच्चे को सुना देती है, क्योंकि उसकी आवाज सुनकर वो बच्चा पिलकता है। उसके पास ₹50 नहीं है उसको खिलौना दिलाने के, क्योंकि उसका मियाँ फकत 25,000 ही तो कमाता है। ये है सर्वे, 24 करोड़ में से 20 करोड़ लोगों का, ये इस शहर की 3 करोड़ की आबादी में से सिर्फ 20-25 लाख लोग ही हैं जो अय्याशी कर रहे हैं और अरबों और खरबों कमा रहे हैं, वरना 2.5 करोड़ लोग तो इस मुल्क में भी खिलौने वाले के इंतजार में और उसके आने से पहले अपने बच्चे सुला देते। इस सर्वे में यह भी बताएं कि लोग अब नौकरी भी करते हैं और सैलानी और JDC की दस्तरखान पे जाके खाना भी खाते हैं। ये है सर्वे। और छुप के मास्क लगाते हैं चेहरे पे और उसे कहते हैं कि 4 रोटियां दे दो, मैं घर भी ले जाता। बच्चे भूखे हैं, हमें शर्म आनी चाहिए और नदामत के साथ, क्योंकि जिम्मेदार मैं भी हूं। हम मनसूबों पर बैठ जाते हैं अपने आप को बनाने के लिए, हम मनसूबों में बैठकर अपने रिश्तेदारों और अपने आप को, बल्कि कुछ लोग तो रिश्तेदारों को भी भूल जाते हैं, सिर्फ उस करेंसी को जमा कर रहे हैं जो आखिरत में चलती ही नहीं। वहां डॉलर नहीं चलता, वहां वो करेंसी चलती है जो खिदमत की हो, जो लोगों के साथ अच्छे बर्ताव की हो, जहां ईमान की हो, जहां आपने लोगों के लिए कुछ किया। मैं ये नहीं कहता कि मैंने बहुत कुछ कर दिया, लेकिन अहमद शाह साहब गवाह हैं इस बात के कि इन 10 से 12 महीनों में 12 रबी अव्वल वाले दिन अल्लाह ताला ने मुझे इस मनसब पर बिठाया। संडे के दिन मेरा नोटिफिकेशन हुआ, अगर ना होता तो शायद हम भी कुछ अपने लिए कुछ कर लेते। अहमद शाह साहब ने से मैंने कहा था कि नहीं, 12 रबी अव्वल को अल्लाह ने मुझे इस मनसब पर बिठाया है। आज दिन तक गवर्नर हाउस के दरवाजे सभी के लिए खुले हुए हैं,
और अब तक 14.5 लाख लोग गवर्नर हाउस आ चुके हैं, जिसमें 3.5 लाख लोगों ने पिछले रमजान में गवर्नर हाउस में इफ्तार डिनर किया, 5.5 लाख लोगों ने आईटी के टेस्ट दिए, 50,000 बच्चे अब आईटी के कोर्स एक साल तक गवर्नर हाउस में करेंगे, हमने 3 लाख लोगों को राशन की डिस्ट्रीब्यूशन की गवर्नर हाउस से, फिर हमने बेलो भोग लगाई कि जो शख्स भी चाहे वो गवर्नर हाउस आ जाए अपनी मुश्किल अपनी परेशानी लेके। और इन सारे मामलात में 1 रुपया भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध या गवर्नर हाउस में हमने इस्तेमाल नहीं किया, उस 2275 अरब से 1 रुपया नहीं लिया, और ना किसी ने हमें वो इस्तेमाल करने दिया। मसला ये है, जैसे अहमद शाह साहब 2 बार पूछ चुके हैं, जाओ जब हम मनसबों पे बैठते हैं ना तो हमारे ऑफिस के लोग ऐसी मीटिंगें रखवा देते हैं, एक के बाद उसमें पहुंच रहे होते हैं, तीसरे में पहुंच रहे होते हैं, वहां इंतजार हो रहा है, वहां इंतजार हो रहा है। अरे भाई ये लेबर है, इसके लिए कुछ करके जाए, कोई बड़ी अनाउंसमेंट करके जाए, आप मिनिस्टर हैं लाभ के, नहीं आपका साथ नहीं चाहिए, उनको भी मान चाहिए। सच है या नहीं भाई? आपके साथ रहने से उनको क्या फायदा है? आपके साथ रह के आप मिनिस्टर बन गए, वो लेबर की लेबर, तो आपको फायदा हो गया, मुझे हो गया, मैं गवर्नर बन गया, इनको क्या फायदा होगा? तो चले, मैं यहाँ पर कहता हूँ कि यहाँ जितने लोग मौजूद हैं वो मेरे तरफ से गवर्नर हाउस आए, और जो भी आपके यहाँ हेड है कामा साहब, इन्हीं लोगों में से जो यहाँ मौजूद है, जो शख्स उमरा करना चाहे, हम इनमें से तकरीबन 10 लोगों को उमरा करवाएंगे, जिसके सारे अखराजात मैं करूंगा, उसमें हम लकी ड्रॉ कर लेंगे, जो भी खुशकिस्मत हो 10 लोगों को उमरा और 5 लोगों को हज हम इंशाल्लाह ताला कराएंगे। आपको इसके साथ साथ अच्छा, उनके लिए तो मैंने पहले भी बुला के बाइक दी, मोबाइल टेलीफोन दिए, लेकिन यहाँ बैठे हुए जितने लोग हैं वो अपना आईडी कार्ड हमारे यहाँ के डॉक्टर हैं, आपके सामने एक किसी शख्स को आईफोन 14 दे दीजिए, ठीक है? 5 लोगों इधर उधर मिनिस्टर साहब बर्दाश्त नहीं कर सके कि मैं आम को इतना कुछ दे रहा हूँ, और अगर मैं जाऊँ यार कहीं मुझे कुछ होना जाए, लेकिन ये अच्छे आदमी है, बाकियों से अहमद शाह साहब ने इस आर्ट्स काउंसिल को वाकई खड़ा किया है, अहमद शाह साहब के लिए भी जोरदार तालियां होंगी। देखिए, हमने तो ये भी अनाउंसमेंट की है कि इस शहर में जिसकी मोटरसाइकिल चोरी हुई है 2023 अक्टूबर नवंबर दिसंबर, इसके महीने हम इंशाल्लाह बढ़ाते जाएंगे, पहले मरहले में हम 1700 मोटरसाइकिलें उन FIR इनकी कटी हुई है उनको दे रहे हैं, और इसमें भी 1 रुपया भी गवर्नमेंट का नहीं है, ना गवर्नर हाउस का है, अपने जाती और अपने दोस्तों की तरफ से। तो इंशाल्लाह ताला मेरा ये मानना है, और शायर ने भी खूब कहा कि जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकले, करामत साहब, जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकलेगा, जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा।